हेलो फ्रेंड्स, आज हम अपने ब्लॉग की स्टार्टिंग करते हैं अपने बजीज़ के केज के साथ में। तो देख सकते हैं आप हमारे बजीज़ सारे डर कर ऊपर बैठ गए हैं। और आज हम अपनी मटकियाँ भी चेक करेंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों, इसमें एक मटकी में 2 अंडे हैं और ये 2 अंडे हमें बाहर पड़े हुए मिले थे। पता नहीं किसी फीमेल ने फेंक दिया, किसी दूसरे मेल ने जा कर के हांडी में फेंक दिए। और देख सकते हैं दोस्तों, अब ये हमारे बजीज़ इन्होंने एक अभी चिक्स मैं आपको दिखाता हूँ, उसमें उस चिक्स को बहुत ही मारा है। देख सकते हैं दोस्तों, इस चिक्स के हेड से कितना ब्लड निकल रहा है और इसको किसी दूसरे मेल ने उसकी मटकी के अंदर जा कर के बहुत मारा है। देख सकते हैं इसका पूरा हेड डैमेज हो चुका है। तो मैंने इस पे ट्यूब लगा